दोस्तों क्या हो अगर सर के अपनी मरम्मत खुद करने लगे। आने वाले कुछ सालों में ऐसा ही कुछ होने वाला है स्मार्ट रोड की दुनिया में। दोस्तों ये रोड बनती है सेल्फ हीलिंग मटेरियल से। दोस्तों इस मटेरियल के अंदर एस्फाल्ट रिजुमिनेटर नाम के बहुत सारे कैप्सूल्स प्रेजेंट होते हैं जो दरार पड़ने पर अपनी मरम्मत खुद कर लेता है और सारे क्रैक को भर देता है। और इस हाई टेक रोड की सबसे बड़ी एडवांटेज ये है कि इससे मेंटेनेंस बहुत ज़्यादा कम हो जाता है और रोड सालों साल तक चलता है बिल्कुल ही लो मेंटेनेंस पे। इसे कहते हैं टेक्नोलॉजी का सही यूज़।